भावी पिढीच्या शैक्षणिक भवितव्याचा विचार करून बागवनपुरा इथल्या हरिनगरी परिसरात मदरसा अहले सुन्नद रजाए मुस्तफा उर्दू अभ्यासिका सुरू करण्यात आली आहे बदलत्या परिस्थितीत मुलांचे शिक्षण आणि करिअर दृष्टीसमोर ठेवून सामाजिक कार्यकर्ते तथा मदरसाचे संचालक फारुख शेख आणि इक्बाल शेख यांच्या प्रयत्नातून ही अभ्यासिका सुरू करण्यात आली आहे स्वातंत्र्य दिनाच्या उच्च साधत तिचे उद्घाटन शहर ए हाजी हिसामुद्दीन अश्रफी आणि माजी सरकारी वकील एम टी क्यू सय्यद यांच्या हस्ते झाले या प्रसंगी दुवा आणि फात्या पठण करून धार्मिक विधी पार पडला अहल्ले सुन्नत रजाए मुस्तफा हा मदरसा गेल्या वीस वर्षापासून सुरू आहे उर्दू अभ्यासिकेमुळे गरजू विद्यार्थ्यांना फायदा होणार आहे अल्पशा दरात मुलांना इथे शिक्षण उपलब्ध होणार असल्याचं फारुख शेख यांनी सांगितलं आज पंधरा ऑगस्ट चे पर मदरसा अहिल सुन्नत रज़ा मुस्तफा में हमने कोचिंग क्लास यूनिवर्सल कोचिंग क्लास शुरू किए इस मोहल्ले में हम पिछले 25 सालों से दीन की खिदमत दे रहे हैं मदरसा अहिल सुन्नत के ज़रिए और हमने इस महसूस किया है कि दीन और दुनिया दीन और दुनिया की पढ़ाई भी बहुत ज़रूरी है दीन के साथ ताकि यहाँ के जो बच्चे पूरे जुने नासिक के उनको फ़ायदा मिल सके इसीलिए हमने किफ़ायती मतलब मुफ्त के हिसाब में ज़्यादा पैसे ना लेते हुए कोचिंग क्लास की शुरुआत की है कोचिंग क्लास पहली से दसवीं तक है ऑल सब्जेक्ट है हिंदी है मराठी है इंग्लिश है ऑल सब्जेक्ट है और इसका नॉमिनल चार्ज है अगर बच्चा यतीम है उसके पास कुछ नहीं तो उसको फ्री कोचिंग है अगर वो भर सकता है तो उसका एक नॉमिनल चार्ज है और अच्छी टीचिंग है क्वालिफाइड टीचर है उसके लिए बी एड बी एड करी हुई और बहुत अच्छा माहौल है सारी फैसिलिटी है वजू खाना है टॉयलेट है पीने का पानी है पार्किंग है सी सी टी वी कैमरे है हमने बच्चों की सिक्योरिटी के लिए जो जो इंतज़ाम करना चाहिए हर इंतज़ाम किया है तंजीम दलवई हफसफ वटाण मुस्कान शेख तैवा शेख हे पहिली ते दहावीच्या विद्यार्थ्यांना शिकवणार आहेत प्रमुख पाहुणे म्हणून हाजी शेखनन खतीब नासिर शेख हाजी रफिक शेख नहून शेख जुबेर हसमी मोसिन शेख बिलाली शेख उपस्थित होते प्रसंगी मान्यवरांचा सत्कार करण्यात आला ही अभ्यासिका म्हणजे शिक्षणाची एक महत्त्वाची शिडी असून विद्यार्थ्यांनी त्याचा लाभ घेऊन स्वतःचे आणि परिवाराचे आयुष्य सुखकर करावे अच्छा शुभेक्षा माजी सरकारी वकील एम टी क्यू सईदिया आज बहुत ही खुशी का मौका है ये यूनिवर्सल कोचिंग क्लासेस का अफ्तः मदरसा आने सुन्नत रजा मुस्तफ़ा के नाम से जो है भावनपुर में शुरू किया गया है अल्लाह इस मदरसे के और कोचिंग क्लास के जरिए इस एरिया के जून नासिक के तमाम बच्चों का जो है एजुकेशन में अच्छे से अच्छा उनका स्टैंडर्ड हुआ और उनको जो है हायर एजुकेशन के लिए तैयार करने के लिए जो कुछ भी कोशिश की गई है तो माशा ये तमाम हजरत को जो है इसमें कामयाबी कामयाबी दिए और जुमे नासिक के जितने तमाम बच्चे जो एजुकेशन हासिल करना चाहते हैं उनके लिए जो एक्स्ट्रा कोचिंग को पैसा खर्चा करने के लिए जो है उनके होता नहीं है उसके उसके लिए ये जो काम किया गया है ये बहुत ही बेहतरीन और बहुत मुबारकबाद देने वाला काम है कि जुमे नासिक जैसे एरिया में एजुकेशन का एक बड़ा काम करने की कोशिश की जा रही है और यही जो है आगे चलकर बहुत बड़ा जो है एक काम का बड़ा एक असर बनने वाला है और ये आने वाली जो नस्ल है वो उसके लिए जो है वो पहिली ते दहावी पर्यंत विद्यार्थ्यांना शिकवण्यात येणार आहे वेगवेगळ्या विषयांवर त्यांना चर्चा आहे आणि यासाठी आज पंधरा ऑगस्ट आहे यासाठी विद्यार्थ्यांसाठी ऑफर सुद्धा ठेवलेली आहे की जर तुम्ही दोन विद्यार्थी आणतात आहे तर तुम्हाला एक विद्यार्थी पन्नास टक्के ऑफ असा देणार आहे जर तुम्ही तीन विद्यार्थी तीन पेक्षा जास्त आणू शकतात तर त्या विद्यार्थ्यांना तुम्ही सर्वांना विनंती करते की सगळे सगळे पालकंनी आपल्या विद्यार्थ्यांना या क्लासेसचा लाभ घ्यावा आणि थे पाठवावा मदरसा अहले सुन्नत रजाए मुस्तफा और यूनिवर्सल कोचिंग क्लासेस ने मिलकर जो एक नई पहल शुरू की है बच्चों को दीनी और दुनियावी तालीम साथ में अता करने की इंशाल्लाह हम इसी मकसद को आगे लेकर जाएंगे और यहां पर सभी बच्चों को किफायती दरों पर आ, तालीम हासिल तालीम मुहैया की जाएगी जिसके चलते लड़के क्या और लड़कियां क्या सभी को बेहतरीन एजुकेशन मिलेगा जिसके ज़रिए वो अपने ख्वाबों को साकार कर सकते हैं और अपनी ज़िंदगी में बहुत आगे तरक्की कर सकते हैं और आगे बढ़ सकते और इन यहां से जो भी बच्चा तालीम हासिल करके आगे जाएगा वो सभी के लिए एक मिसाल बनेगा और हम बतौर एक स्टाफ बतौर एक मैनेजमेंट हम

मदरसाचे संचालक फारुख शेख यांनी सगळ्यांचे आभार मानले या अभ्यासिकेच्या माध्यमातून भावी पिढीला एक शाश्वत आधार मिळाल्याने परिसरातील नागरिकांनी समाधान व्यक्त केलंय गुड्डू शेख न्यूज नाशिक